दोस्तों आप सभी का हमारे इस चैनल में स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक नम्र विनती है, दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इससे आपको हमारी आने वाली वीडियो का जल्द ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये दोस्तों शुरू करते हैं। आज हम आप लोगों को अदरक के फायदे के बारे में बताने जा रहे हैं। आप सभी के घरों में अक्सर अदरक का इस्तेमाल एक मसाले के रूप में किया जाता है, आप सभी को पता ही होगा। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं अदरक खांसी में, भूख बढ़ाने, पेट की समस्या में, सर्दी जुकाम में एवं कोलेस्ट्रॉल में और साथ ही साथ अन्य बीमारियों में यह किस प्रकार हमारे शरीर के लिए लाभदायक है? नहीं ना, आइए जानते हैं। अदरक महज एक मसाला ही नहीं है, बल्कि यह सेहत के लिए भी किसी वरदान से कम नहीं। अदरक में आयरन, कैल्शियम, आयोडीन, क्लोरीन व विटामिन सहित कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं। साथ ही अदरक एक शक्तिशाली एंटीवायरल भी है। यह पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। अदरक को ताज़ा और सूखा दोनों प्रकार से प्रयोग किया जा सकता है। आइए अदरक के कुछ गुणों के बारे में जानते हैं। अदरक हमेशा से खांसी की बेहतरीन दवा माना जाता है। खांसी आने पर अदरक के छोटे टुकड़े को बराबर मात्रा में शहद के साथ गर्म करके दिन में 2 बार सेवन कीजिए। इससे खांसी आना बंद हो जाएगा और गले की खराश भी समाप्त होगी। आइए जानते हैं भूख बढ़ाने में अदरक किस प्रकार लाभकारी है। अदरक का नियमित सेवन करने से भूख न लगने की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपको भूख कम लगती है तो अदरक को बारीक काटकर थोड़ा सा नमक लगाकर दिन में 1 बार लगातार 8 दिन तक खाएं। इससे पेट साफ होगा और ज्यादा भूख लगेगी। पेट की समस्याओं के लिए अदरक बहुत ही फायदेमंद होता है। यह अपच और पाचन में सुधार करने में मदद करता है। अदरक को अजवाइन, सेंधा नमक व नींबू का रस मिलाकर खाने से पाचन क्रिया ठीक रहती है। इससे पेट में गैस नहीं बनती, खट्टी मीठी डकार आना बंद हो जाती है। साथ ही कब्ज की समस्या से भी निजात मिलती है। अदरक के सेवन से त्वचा आकर्षित और चमकदार बनती है। अगर आप भी अपनी त्वचा को आकर्षित बनाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट 1 गिलास गुनगुने पानी के साथ अदरक का एक टुकड़ा जरूर खाएं। इससे न केवल आपकी त्वचा में निखार आएगा बल्कि आप लंबे समय तक जवां दिखेंगे। सर्दी और जुकाम के लिए एक रामबाण औषधि है अदरक। सर्दी और जुकाम होने पर अदरक का सेवन आपको आराम पहुंचाता है। सर्दी होने पर अदरक की चाय पीने से फायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद में मिलाकर गर्म करके पीने से तेजी से लाभ होता है। क्या अदरक कोलेस्ट्रॉल में फायदेमंद है? जी हाँ दोस्तों, अदरक का प्रयोग हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है और इसके इस्तेमाल से खून में क्लॉट नहीं बनते। साथ ही इसमें एंटी फंगल और कैंसर प्रतिरोधी होने के गुण भी पाए जाते हैं। अदरक को दवा के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। अदरक का सेवन करने से गठिया, आर्थराइटिस, साइटिका, गर्दन और रीढ़ की हड्डियों के रोग के इलाज में किया जा सकता है। अदरक महिलाओं में मासिक धर्म की अनियमितता को दूर करने में भी मददगार होता है। अदरक दर्द मिटाए चुटकी में। जी हाँ दोस्तों, अदरक को एक प्राकृतिक दर्द निवारक भी कहा जाता है। फूड्स दैट फाइट पेन पुस्तक के लेखक आर्थर नील बर्नार्ड के अनुसार अदरक में दर्द मिटाने के प्राकृतिक गुण पाए जाते हैं। यह बिना किसी दुष्प्रभाव के दर्द निवारक दवा की तरह काम करता है। ताजे अदरक को पीसकर इसमें थोड़ा सा कपूर मिलाकर लेप तैयार करके अगर सूजन और दर्द वाले अंगों पर लगाया जाए तो दर्द और सूजन कम हो जाती है। दोस्तों हमें आशा है कि आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और दूसरों को भी शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे को भी दबाना न भूलें।